देखिए दोस्तों, ये हमारा फैन बन के कम्प्लीट हो चुका है। ये देख सकते हैं, ये इस बच ईश्वर कुछ नहीं है, ईश्वर भी कुछ नहीं है। यहाँ मोटर लगा हुआ है, इसके अंदर बैटरी है, ये स्विच है, इस तरफ ऑन ऑफ, अभी ऑफ है। ये पावर बैंक का सर्किट है क्योंकि इसमें लिथियम आयन बैटरी है, इसलिए उसको चार्ज करने के लिए पावर बैंक का सर्किट ही सही रहेगा, क्योंकि बैटरी ख़राब नहीं होती उससे। ये इसकी पंखुड़ी जो देख सकते हैं दोस्तों, इसकी खासियत एक ये है कि ये फैन होने के साथ साथ पावर बैंक का भी काम करता है। आप देख सकते हैं चार्जिंग का जो होता है वो हमारा यूएसबी पिन यहाँ लगा के फ़ोन में आप चार्जिंग का केबल लगाओगे तो चार्ज होगा फ़ोन। ये इसके अंदर लिथियम बैटरी और ये पावर बैंक सर्किट है, इसलिए इसको चार्ज करने जाएंगे। तो चलिए अब मैं इसको चार्ज करके दिखाता हूँ आपको। देखिए, हम आ चुके हैं अपने चार्जर के पास। ये रेड दिख रहा है, वो इसका चार्जिंग का इंडिकेटर लाइट है। ये आप फ्लैश लाइट मेरी ऑन है, इसलिए आपको दिख नहीं रहा होगा। मैं इसको बंद करता हूँ। देखिए, अब सब वाइट हो गया इस पट्टी के वजह से। देखिए, मैं ऑन करूँगा तो यहाँ रेड दिखाएगा आपको, डॉट जैसा दिख रहा है आपको।
ये रेड डॉट जेटा। चलिए अब हमको तो इसका चार्ज नहीं करना है क्योंकि ये तो फुली चार्ज है। ये कर दिया मैंने फैन को ऑन, ये हो गया ऑन। देख सकते हैं मैं इसको यहाँ रख दे रहा हूँ दूर। देखिए कागज़ को मैंने काट लिया है, हवा आ रही है इसलिए जो है मूवमेंट कर रहा है। देख लीजिए जैसे पास जाएगा वहाँ ज़्यादा मूवमेंट होगा। ये फैन बहुत ही अच्छा है। आप इसकी नज़दीक लाता हूँ माइक के, देख लीजिए। आपको आवाज़ की वजह से महसूस हो रहा होगा कि ये कितना पावरफुल है। दोस्तों ये फ़ैन आपको बनाना ही चाहिए क्योंकि ये फ़ैन 3 फीचर के साथ आता है। हाँ 3 फीचर, एक फैन, दूसरा पावर बैंक और तीसरा ये फ्लैश लाइट। इमरजेंसी में फ्लैश लाइट काम आएगी क्योंकि मैं अभी दिन के वक्त वीडियो बना रहा हूँ तो आपको लाइट थोड़ी स्लो दिखेगी, रात में और भी ज़्यादा ग्लो होती है। और तो और मेरे मोबाइल की फ्लैश लाइट भी ऑन है इसलिए आपको थोड़ी अच्छी दिख रही होगी। देख लीजिए फैन बहुत अच्छा है, मस्त है, हवा भी मस्त देता है। बहुत बढ़िया फैन है। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में। आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट भेजते रहिए।